वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी यखनी रेसिपी, जो कि मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। इसके लिए मैंने पैन में ऑयल ले लिया, उसके अंदर आपने मीट अपना ऐड करना है, जो भी आप ऐड करें। इसके अंदर आपने गार्लिक और अनियन ऐड कर लेना। आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है। इसमें मैंने थोड़ी सी काली मिर्च, नमक, हल्दी, साबुत गरम मसाला और पिसा हुआ गरम मसाला और थोड़ी सी मैंने गोल धनिया डाला है। आपने ढेर सारा पानी ऐड कर देना, तकरीबन 3 कप, और इसको पकने के लिए आपने रख देना जब तक एक गोश्त सारा गल ना जाए। बिल्कुल पक के तैयार होगी। इसके अंदर से मैंने चिकन निकाल लिया था और बाकी यखनी को मैंने छान के अज़लान को सर्व कर दिया। जरूर अपने बच्चे को दें, और बीमारी में ये मैजिक की तरह वर्क करती है।